नमस्ते, आप सभी का फिर से स्वागत है अंजलि अन्नपूर्णा किचन में। आज तो हम बनाने जा रहे हैं सर्दी जुकाम के लिए होममेड काढ़ा। हमें काढ़ा बनाने के लिए चाहिए 1 बड़ा चम्मच घिसा हुआ अदरक, छोटी चम्मच घिसी हुई कच्ची हल्दी, 8 से 10 तुलसी के पत्ते, 1 छोटी चम्मच अजवाइन, 1 अश्वगंधा, 1 छोटी डंडी मुलेठी, 1 चुटकी काली मिर्च, 4 लौंग, 2 छोटी दालचीनी, 1 पीपली, 2 गिलोय के पत्ते और डंडियों की साग और 1 लीटर चाहिए हमें सादा पानी। तो चलिए कर लेते हैं गैस ऑन। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे अदरक, डालेंगे हम हल्दी, अब डालेंगे तुलसी के पत्ते, डालेंगे अजवाइन, डालेंगे दालचीनी, काली मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा तोड़ के डालना है। अब इसको हम धीमी आंच पे उबालने देंगे तो करीब आधा घंटे तक। अब धीमी आंच पे इसको उबालने देंगे, हम इसको ढक देंगे। एक लीटर पानी जब तक पक के ये आधा लीटर ना हो जाए तब तक हम इसको पकाते रहेंगे। जब ये आधा लीटर हो जाएगा तब आपका काढ़ा तैयार है। तो अब हमारा काढ़ा तैयार हो चुका है, हम गैस बंद कर देंगे। तो अब इसको हम छान लेंगे। काढ़ा तैयार है। सुबह शाम चाय की जगह आपको ये काढ़ा लेना है। आपको एक ही दिन में सर्दी खांसी में फर्क दिखने लगेगा।